Assalamu alaikum students, how are you all? I hope all of you are fine, safe and sound and staying home. Today we will discuss about Black Beauty, and this story is about the horse, the family of horse. Actually ye story writer ne present ki hai, ek writer ki novel se li gayi hai, chota sa part liya gaya uske novel se. To tell you the first of all, it is showing the love of the writer for the animals. Okay, kitna pyar karti thi animals se, or presenting the pathetic situation of animals. Jab insaan unko hunt karte hain to wo kitna zyada bura feel karte hain, acha feel nahi karte ki insaan unko hunt kyun karte hain animals ko. Ye insano ko pata hai na, hobby rahi hai ki koi bhi khas taur par jab royal family ho, shahi khandan ho, ya bahut zyada ameer log ho, to wo is tarah ki shauk karte hain, mashghale karte hain ki jab wo kabhi free hue sundays mein to wo like fishing karne chale gaye ya kisi animal ka hunt karne gaye. Aur ek ye bhi ek rich people ki wo samjhi jati thi pehle log pehle zamane mein ki wo horses rakhte the, horses ko bade shauk se rakhte the, stable banaye jate the unko rakhne ke liye, bade bade ghar banaye jate the, ghar nahi sorry unke liye bahut bade bade jo farm houses hain wo banaye jate the, aur unme wo phir different types of horses or different species of horses rakha karte the. To Black Beauty is actually the name of the horse, or in this story Black Beauty the horse is speaking, the horse is narrator. Obviously we couldn't understand the language of animals, but writer ne apne words ko present karne ke liye she uses, female writer hai Anna Sewell, she uses horse ke zariye sari poem usne sari story usne depict ki hai, theek hai, ke uska ye bhi matlab hai ke old ek horse hai jo Black Beauty ki mother hai, old horse hai wo is cheez ko understand nahi kar sakti ya is cheez ko samajh nahi pa rahi ke why men are so fond of this sport, this hunting. To wo sochti hai ke wo is hunting mein khud ko bhi, is shikar mein khud ko bhi hunt karte hain, saath mein khud ko bhi thoda na hurt karte hain, wo tang ho jate hain ya kabhi disturb hona shuru ho jate hain, thak bhi jate hain. Aur saath mein jo jin horses ko is hunting wagaira mein leke jate hain chote chote janwaron ka shikar karne ke liye, to unko bhi wo thoda hurt kar rahe hote hain. जो एनिमल्स कोई भी जितने भी जानवरों का शिकार किया जाता है तो वो दूसरे तरीके से भी हासिल किया जा सकते हैं कि हम उनको किसी हंट करके या गन के जरिए या तीर कमान जिसके जरिए पहले वक्तों में शिकार होता था. तो हॉर्सेस भी अंडरस्टैंड नहीं कर रहे कि आखिर इंसान इस तरह के शिकार क्यों करता है, सिर्फ अपने शौक़ को पूरा करने के लिए और अपने आप को खुश करने के लिए बस. तो ये स्टोरी बहुत ब्यूटीफुली प्रेजेंट की गई है. सो दिस एक्सक्रैप्ट इज मीन बाय लाइक दिस पार्ट ऑफ द स्टोरी इज टेकन फ्रॉम द नॉवल ब्लैक ब्यूटी बाय एना सेवेल. एंड द स्टोरी इज अबाउट हॉर्स, and you will see from this short piece that the story is told by a horse. This all story is told by a horse, and the particular passage deals with the question of a blood sport. ye khas taur pe ye jo sport hai na, sport kaun si sport hai, hunting ki. ye nasal dar nasal jaise father se bete ko, bete se uske aage bete ko, is tarah ye muntakil hoti rehti hai. ye jo blood mein hota hai ye inke shauk, blood mein jaate hai jo खानदानी लोग होते हैं, जो इस तरह के लोग होते हैं, वो हंटिंग करते हैं और इस तरह को जाते हैं चीज़ों पे, और ये ब्लड स्पोर्ट कहलाती है ये हंटिंग करना या इस तरह के शौक रखना. तो विच इज़ हंटिंग वाइल्ड एनिमल्स एज ए स्पोर्ट. तो एनिमल्स को, वाइल्ड एनिमल्स को जंगलों में दूर दराज के इलाकों में जहाँ वो एनिमल्स पाए जाते हैं, तो उसको एज अ स्पोर्ट लेते हैं, खेल लेते हैं. इवन टूडे दिस इज़ अ सब्जेक्ट ऑन विच द पब्लिक इज़ मच डिवाइडेड. पब्लिक इज़ मच डिवाइडेड मतलब आज भी इस सब्जेक्ट पर काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन होती है, काफ़ी ज़्यादा बातचीत होती है. तो ये भी अंडर डिस्कशन है, डिवाइडेड है मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओपिनियंस हैं हर किसी के. बिफोर आई वॉज टू ईयर्स ओल्ड, बिफोर आई वॉज टू ईयर्स ओल्ड आर सर्कमस्टांस हैपेंड विच आई हैड नेवर फॉरगॉटन. नाउ हु इज़ टॉकिंग,
हॉर्स ब्लैक ब्यूटी, दिस इज द नेम ऑफ हॉर्स इन ही इज टॉकिंग एंड वट इज यू सेइंग बिफोर टू ईयर्स ओल्ड एंड आई वॉज, मतलब कह रहा है कि टू ईयर्स ओल्ड, दो साल का था जब ये ऐसा सर्कमस्टांस वॉज हैपन दैट आई कैन नेवर फॉरगेट दैट सर्कमस्टांस दैट इंसिडेंट. इट वॉज अर्ली इन द स्प्रिंग. Now he is telling about this horse, Black Beauty is telling about this weather, and that was early spring. There had been a little frost in the night. Spring जब आ रही होती है ना, देखो जैसे आजकल का सीज़न है, आज तो अभी स्प्रिंग का सीज़न चल रहा है, तो अब स्प्रिंग का सीज़न शुरू होता है जब विंटर ख़त्म हो रहे होते हैं, तो वहाँ थोड़ी थोड़ी मिस्ट और फॉग का मौसम हो रहा होता है, कि रात के टाइम थोड़ी धुंध होती है, सर्दी भी होती है. तो लिटिल फ्रॉस्ट इन द नाइट थी एंड लाइट मिस्ट स्टिल हंग ओवर वर्ड्स एंड मीडोज. और मीडोज बोलते हैं द फील्ड्स वेयर द एनिमल्स यूज टू ग्रास. अभी थोड़ी थोड़ी मिस्ट और मीडोज में ना, वर्ड्स में और मीडोज में थोड़ी थोड़ी मिस्ट नजर आती है. वो जो वाइट वाइट आपको सुबह सुबह उठते हो या वॉक के लिए जाते हो तो ग्रास के ऊपर आपको वाइट वाइट सा जो लाइक ड्यू ड्रॉप्स की तरह और इस तरह नजर आ रहा होता है कि दैट इज मिस्ट. I and the other colts were feeding at the lower part of the field, and when we heard, quite in the distance, what sound like the cry of dogs. Now he's telling the incident, what happened before the 2 years old, when he was 2 year old. So other colts, colts means male horses ko bolte hai na. Like there are also the two, matlab usme species hoti hai, like male or female. तो वो कोल्ट मेल हॉर्सेस को बोलते हैं. तो वो कह रहे थे लोअर फील्ड में हम वी वर जस्ट फीडिंग क्वाइट इन द, थोड़े से दूर थे, क्वाइट इन फार फ्रॉम द डिस्टेंस, हमें एक आवाज़ आई क्राई ऑफ डॉग्स. उसकी आवाज़ आई द ओल्डेस्ट ऑफ द कोल्ट, जो सबसे ज़्यादा मतलब ओल्डेस्ट था ना, मतलब कोल्ट में जो सबसे ज़्यादा बड़ा था, रेज्ड हिज हेड, उसने अपना सर उठाया, एज में जो बड़ा था ना, उसने अपना सर उठाया, प्रिक्ड अप हिज ईयर एंड सेड, उसने अपने जैसे प्रिक्ड अप हिज ईयर, कान खड़े कर लेना ना, जैसे कोई आवाज़ आती है तो अपना सर उठाया, कान खड़े कर लिए, मीन्स उसने अपने अटेंटिवली उसको सुनने के लिए उठा, उसने सर उठाया. एंड सेड देयर आर द हाउंड्स, वहाँ शिकारी कुत्ते, हाउंड्स शिकारी, भेड़िया और दैट टाइप ऑफ क्रिएचर. एंड इमीडिएटली फॉरन कॉन्टेड ऑफ फॉलोड बाय द रेस्ट ऑफ अस, एंड ही जस्ट दूर से भागा, काउंटर ऑफ मीन रन इन वेरी स्पीड स्पीडी वे एंड फॉलोड बाय द रेस्ट ऑफ फॉर्स, और फिर पीछे पीछे हम भी सारे जाने लगे. एंड टू द अपर पार्ट ऑफ द फील्ड, फिर हम नीचे लोअर पार्ट ऑफ द फील्ड पे ग्रास कर रहे थे, लाइक दे वर जस्ट ग्रेजिंग एंड बट नाउ दे आर गोइंग, पहले वो था, उसने देखा कि क्या होने वाला है, उसने आवाज़ सुनी, फिर सारे उसके पीछे भाग पड़े. वेयर वी कुड लुक ओवर were also standing, where we could look over the hedge and see several fields beyond. जहाँ उस जगह पर जाकर नीचे काफ़ी सारी fields, इस जगह पर like when you are in this such कुछ ऊंची जगह पर होते हो ना आप लोग जब, तो उस पे आप खड़े होते हो तो नीचे आपको काफ़ी सारी, like आप छत पे खड़े होते हो तो नीचे से आपको काफ़ी सारे और भी घर नज़र आते हैं और ground नज़र आते हैं, that type of streets नज़र आती हैं. वो भी अब उस जगह पर खड़े थे जहाँ पर उनको काफ़ी सारी fields नज़र आ रही थी. And where we could look over the hedge and see several fields beyond. हम हैज को भी देख सकते थे. What is mean? Hedge means boundary or like boundary or fence. Fence होती है ना जो field के इर्द गिर्द वो लगी होती है, boundary, इस तरह की boundary, लोहे की तार की है इस तरह की, तो वो काफ़ी सारी इर्द गिर्द उसकी bushes भी होती हैं, तो वो हैज है. And see several fields beyond. अब हम we can see several fields beyond, इधर उधर देख सकते हैं. My mother and all riding horse of our masters, एक ही master के वो सारे घोड़े थे, एक ही मतलब उनका owner था. तो my mother and all riding horse of our master were also standing near and seemed to know all about it. They were all of the horses now standing near to each other and अब उनको जानने के लिए they were trying to know about that. They have found a hare. Hare means small rabbit, said my mother. And if they come this way, we shall see the hunt. तो अगर वो इस जगह पर आ जाते हैं तो we will be able to see that hunt. क्योंकि जो उसका शिकार कर रहे हैं ना, वो हम उसको देख सकेंगे. As soon the dogs were all tearing down the field of young wheat next door. तो dogs भाग रहे थे. तो अब
वीट की, गंदम की फसल थी, तो वो उसको देख रहे थे एंड ऑल द डॉग्स वर चेयरिंग डाउन द फील्ड. वो ऐसे से ना लाइक भाग रहे थे, तो ऑब्वियसली वो जो फील्ड में से जिसमें से गुजर रहे थे, वीट गंदम की फसल थी, तो वो उसको मतलब ख़राब करते जा रहे थे साथ साथ. इतने सारे डॉग्स इकट्ठे हों, डॉग्स अब हंट करना चाह रहे थे हेयर को, इतने सारे डॉग्स इकट्ठे हों तो फिर भाग भी रहे हों, फील्ड तो ख़राब हो जाती है ना फिर. आई नेवर हर्ड सच नॉइजेज एज दे मेड. तो कहता है कि पहले मतलब ही वॉज जस्ट 2 ईयर्स ओल्ड, तो इन 2 सालों की ज़िंदगी में ही कह रहे हैं ही नेवर हर्ड सच अ नॉइज एज दे वर मेकिंग. दे डिड नॉट बार्क नॉर हाउल नॉर वाइन, बट की कैप्ट ऑन यो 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 एट द टॉप ऑफ देयर वॉइसिस. दे डिड नॉट बार्क जैसे डॉग बार्क करते हैं, नॉर हाउल इस तरह की वॉइसिस नहीं निकाली कैसे करके, एंड नॉर वाइन, वाइन मीन मेक अ लॉन्ग लाइक हाई पिच साउंड एज इन पेन. एंड कैप्ट होना यो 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 एट द टॉप ऑफ देयर वॉइसिस, ऊंची आवाज़ में बस वो क्या कर रहे थे, यो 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 जस्ट इस तरह कर रहे थे. एंड दिस इज़ लिटरेरी टर्म. अब लिटरेरी टर्म आपको समझ नहीं है कि कोई भी लैंग्वेज में यूज़ करने के लिए पोइट, लाइक मैंने आपको शायद पहले भी बताया कि कंपेरिजन ड्रॉ करने के लिए पोइट यूज़ करता है सिमिली. इस तरह कोई भी वर्ड जैसे वो किसी की ब्यूटी को प्रेजेंट करने के लिए कहता है कि इज़ ब्यूटीफुल लाइक अ मून, तो वो भी सिमिली है. इस तरह जो भी चीज़ बयान की हो, लाइक ये जो है ना किसी भी एनिमल के साउंड को या किसी भी साउंड को इस तरह वर्ड्स में डिस्क्राइब करना एक लिटरेरी टर्म है, इसको ऑनोमेटोपिया बोलते हैं. मतलब लिटरेचर में, लैंग्वेज में लिखते हुए वो यूज़ होती है टर्म किसी भी में, तो उसको बोलते हैं ऑनोमेटोपिया. यो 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 इस तरह वो डॉग के साउंड का बयान कर रहा है, और दिस इज़ ऑनोमेटोपिया. यू कैन गूगल इट कि साउंड ऑफ द एनिमल प्रेजेंटिंग इन अ वर्ड व्हाट इज़ मीन बाय दिस O-N-A-M. उसके फर्दर आप स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा. आफ्टर देम केम अ नंबर ऑफ मैन ऑन हॉर्स बैक, और उसके बाद आफ्टर देम केम अ नंबर ऑफ मैन ऑन हॉर्स बैक, घोड़े के ऊपर चलते हुए ना, घोड़े के ऊपर बैठे हुए जैसे राइडिंग हॉर्स, तो काफ़ी सारे आदमी भी आए उनके पीछे पीछे. सम ऑफ देम इन ग्रीन कॉर्ड्स, किसका काफ़ी ग्रीन कॉर्ड्स पहले पहने हुए थे. एज गैलपिंग एज फास्ट एज दे कुड, इतनी तेज़ी से भाग रहे थे जैसे वो बस जितना भाग सकते थे. द ओल्ड हॉर्सेज स्नॉटेड एंड लुक्ड ईगरली आफ्टर देम. द ओल्ड हॉर्सेज स्नॉटेड, स्नॉट मेक नोज विद, स्नॉटेड मीन्स मेक साउंड विद नोज, एंड लुक्ड ईगरली आफ्टर देम. और इनके पीछे ऐसे जस्ट बहुत स्ट्रांगली देख रहे थे उनको और उनके पीछे भाग रहे थे. एंड वी यंग कॉल्स wanted to be galloping with them. हम भी उनके पीछे भागना चाहते हैं, हम भी देखना चाहते हैं कि what is happening to next, what is going to be next incident. But they were soon away into the fields lower down. Here it seemed as if they could come to a stand. The dogs left off barking and ran about every way with their noses to the ground. Noses to the ground. तो अब जाकर उसको लग रहा था कि वो सारे चले गए एक ही जगह पे, एक पॉइंट पे ऐसा लग रहा था बस कुछ स्टैंड हो गए, अब सब रुक गए हैं. एंड जो कुत्ते उन्होंने बाग करना छोड़ दिया, डॉग्स ने बाग करना छोड़ दिए, एंड जस्ट दे वर स्टैंडिंग. एंड पता है ना नोजेज इनके डॉग्स की स्मेल की सेंस बहुत तेज़ होती है, तो अब वो एक जगह पर स्टैंड होकर सब स्मेल कर रहे थे कि कहाँ हमें हेयर नज़र आएगा, वो जो हेयर भाग रहा था कि कहाँ नज़र आएगा, कम कहाँ हम उसको पकड़ेंगे. दे हैव लॉस्ट सेंट, उन्होंने वो जो सेंट थी ना, जो वो उसकी स्मेल थी, वो जस्ट लॉस्ट सर द ओल्ड हॉर्स, परहैप्स द हेयर विल गेट ऑफ. तो अब वो उनको ऑब्जर्व कर रहे थे, देख रहे थे. तो ओल्ड हॉर्स था ना जो हम में से जो ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड था, जिसने इस तरह का कोई और इंसिडेंट भी देखा होगा, तो किसने कहा कि मे बी the hair is went off, the hair is now out of their reach. What hair? I said. Oh, I don't know what hair. Likely enough, it may be one of our own hairs out of the woods. Any hair they can find will do for the dogs and men to run after. He is presenting now the nature of men about the hunting as well. Okay? I don't know what hair. Likely enough, it may be one of our own hairs. कहते हैं कि हमारे जैसे हेयर्स होते हैं उसी तरह का भी हो सकते हैं, ऑफ द वर्ड्स जो कि वर्ड्स में या इर्द गिर्द जो जिस एरिया में वो हॉर्सेज रहते हैं कि उसमें हो सकता है. एंड कोई भी और हो हेयर जो कि मैन को नज़र आए या डॉग्स को नज़र आए, उसके पीछे भागते ज़रूर हैं, उसको शिकार ज़रूर करते हैं, और फिर उनको पकड़ के दे जस्ट कैच देम एंड किल देम.
And before long the dogs began their yo-yo again, and back they came all together at full speed, making straight for our meadow at the part where the high bank and hedge overhang the brook. So इससे पहले कि वो दोबारा स्टार्ट करते, देयर इज साउंड ऑफ यो यो एंड रन एट फुल स्पीड एंड मेकिंग स्ट्रेट फॉर आर मीडियो एट द पार्ट वेयर ही हाई वेयर द हाई बैंक एंड हैज ओवरहैंग द ब्रूक. तो इस तरह वो करते कि अभी वो इस चीज़ को स्टार्ट ही करते दोबारा, कि वो उसको दोबारा तलाश करते, दोबारा सर्च करते कि क्या हुआ. नाउ वी शैल सी द हेयर, तो कह रहे कि नाउ वी शैल सी द हेयर, अब हम हेयर को देखेंगे. सर माई मदर, whose mother? Black Beauty's mother. And just then a hare, wild with fright, rushed by and made for the woods. And just then a hare, then just he was they were observing a hare, and he was just running and trying to save his life, trying to save himself. So on came the dogs, they burst over the bank, when and now bank of the stream, there is a stream as well in the woods. So on came the dogs, they burst over the bank, just they jumped over the banks, leaped the stream, usko aise phelang ke chala ke jump kiya, leap kiya, and came dashing across the field. Phir dobara se bhagna shuru ho gaye, jaise dashing, followed by the huntsman. Ab unke piche huntsman bhag rahe the like this. Are you looking? First there is here, now there are dogs, now there are human beings. And they are this is Black Beauty and the other horses. Are you getting me? इस तरह वो हेयर भाग रहा था, उनको देख लिया डॉग्स ने. उसके बाद अब ह्यूमन बींग इज ऑल्सो ट्राइंग टू हंट दैट स्मॉल क्रिएचर एंड डॉग्स एट द सेम टाइम. दिस इज वेरी पैथेटिक. Six or eight men leaped their horses clean over close upon the dogs. So itne se six or eight men just jumped their horses and crossed the road, crossed the dogs, and the hare tried to get through the fence, and he was now tried to just run over by the fence, but it was too thick. Ye jo fence, ye bhi ek fence hai, ye bhi boundary hai, but it is made of wood. और भी फेंस होती है, दैट इज़ मेड अप ऑफ लाइक बुशेज एंड ऑल द स्टफ, लाइक वेरी थिक, जिसको ऐसे ही बस काफ़ी सारी चीज़ें इकट्ठी करके उसको बना दिया क्या होता है. तो इट वॉज़ टू थिक एंड शी टर्नड शार्प राउंड टू मेक फॉर द रोड एंड शी जस्ट, पता है ना वो इतनी तेज़ी से भागते हैं रैबिट्स और हेयर, बट नथिंग, उतनी तेज़ी से भागने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि फेंस में आके वो फंस गई थी वहाँ पे. बट इट वॉज टू लेट नाउ, द डॉग्स वर अपॉन हर विद देयर वाइल्ड क्राइज, दे वर बार्किंग, दे वर जस्ट क्राइंग. वी हर्ड वन श्रीक, लाइक साउंड ऑफ वेरी पैथेटिक साउंड, एक चीख उन्होंने सुनी, एंड दैट वॉज द एंड ऑफ हर, एंड शी वॉज जस्ट किल्ड बाय द डॉग्स. वन ऑफ द हंट्समैन रोड अप एंड वाइप्ड ऑफ द डॉग्स, जस्ट इनको क्रॉस कर लिया, वाइप्ड ऑफ द डॉग्स. हु would soon have torn her to pieces, जो कि अब इसको टॉन मार तो लिया था उन्होंने, कैप्चर तो कर लिया था, कैच कर लिया था, बट नाउ दे वर जस्ट गोइंग टू टॉर्न हर टू पीसेस, टॉर्न हेयर टू पीसेस. हेयर मीन्स खरगोश, शी इज फीमेल हेयर, सो दैट पॉइंट इज राइटर इज यूजिंग हर. ही हेल्ड अप द रैबिट एंड ऑल द जेंटलमैन सीम्ड वेल प्लीज्ड. सो जस्ट he held up the rabbit and just they were just very happy to capture that miserable, the small creature. Is this a very good if we hunt like this way? Aur bhi bahut se tarike hain hum inko get kar sakte hain, inko le sakte hain, but it's upon human beings.